बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, 30 रुपये लगाओ और जान छुड़ाओ। ये जो 200 रुपये का 250 रुपये का आप बल्ब परचेज़ करते हैं, 30 रुपये लगाओ, 25-30 रुपये लगाओ तो आप अपना बल्ब बिल्कुल नया कर लो। बिल्कुल इंतहाई आसान तरीक़ेकार, हर बंदा खुद भी कर सकता है, इसमें कोई परेशानी नहीं, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। ये जैसे कि ये ख़राब बल्ब पड़े हुए हैं, इनमें एक चीज़ फिट करनी है बस। 25-30 रुपये की किट मिलती है जनाब, वो किट आप लगाएं और इसको बेफिक्र हो के चलाते रहें, ठीक है। जैसे कि ये सारे बल्ब हमारे ख़राब हैं, तो इन्हीं बल्बों के अंदर हमने जनाब एक नई चीज़ लेके आया हूँ आज आपकी खिदमत में। ये एक किट मिल जाती है 25 से 30 रुपये की, ठीक है। इसमें कोई सर्किट लगाने की ज़रूरत नहीं, कोई कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं। जैसा कि आपको नज़र आ रहा है जनाब, इसके ऊपर एल लिखा हुआ है और एन लिखा हुआ है। इस पर आपने डायरेक्ट 220 दे देनी है और ये ऑन हो जाएगी। दूसरे बल्बों की निस्बत इसमें ये चेक करें, एलईडी भी बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। ये चेक करें, ठीक हो गया। अभी इनमें से कोई एक बल्ब हम निकाल लेते हैं, उसका हम फ्रेम इस्तेमाल करके ये चिप बीच में फिट कर देते हैं। पहले तो आपको मैं ऐसे इसको चला के चेक करवा देता हूँ आया कि ये चलती भी है कि नहीं चलती। फिर उसको हम सोल्डिंग करके टांके लगा के पक्का चला देते हैं, ठीक हो गया। और हर दोस्त इजीली इसको कर लेगा, कोई परेशानी नहीं, कोई टेंशन नहीं, ठीक हो गया। ये डायरेक्ट 220 पर चलती है और बेफिक्र हो के चलाएं, कोई टेंशन नहीं, कोई परेशानी। इसके सिंपल हम ये वाले जो टांके हैं ये वाले निकालते हैं और बाकी इसका सर्किट वापस वैसे का वैसे इस्तेमाल कर लेंगे, तारे शारे इसकी वही यूज़ कर लेंगे हम। जैसा कि ये आपको नज़र आ रही है, ये पुरानी वाली थी, पहले हमने रिपेयर किया था, लेकिन चलता है ये भी। मैं चेक करवा देता हूँ आपको, ठीक है। तो इसी पर लगा कर आपको मैंने चेक करवाना है, सिंपल ये चेक करें, चलता है ये भी। तो सिंपल मैंने आपको प्रैक्टिकल करवाना था कि इसको हम किस तरीके से इसमें फिटिंग कर सकते हैं, किस तरीके से इसके हम टांके वांके इसमें लगा सकते हैं। सिंपल आपने ये करना है कि जनाब ये काविया गर्म किया हुआ है हमने, ठीक हो गया। इस पर पॉजिटिव नेगेटिव की टेंशन नहीं लेनी, एल एन जैसे मेन मतलब लिखा होता है वैसे ही इस पर लिखा हुआ है, ठीक है। इसको आपने साइड पे कर देना है और इसको आपने पकड़ लेना है। जी दोस्तों, ये होल्डर वोल्डर हमारा हो गया सेट। और इसके साथ साथ मैंने ऊपर एक वीडियो बनाई थी कि ये आपने जो इसके साथ एक 5 वाट की जो रेजिस्टेंस है वो आपने लाजमी लगानी है, अगर आप चाहते हैं कि हमारे बल्ब की लाइफ बढ़ जाए, ठीक है। ये पहले मैंने लगाई हुई है, पहले मैंने इस पर वीडियो बनाई हुई है, तो ये उसी तरह मैंने लगाया हुआ है। मैंने कहा ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं खींचते हम, तो लिहाजा जल्दी जल्दी से आपको बनाकर चेक करवा देते हैं। ये पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जनाब, जिससे हमने कच्ची पेंसिल से ये बल्ब रिपेयर किया था, तो ये भी माशाल्लाह अभी तक चल रहा है, ठीक है। तो अभी हमने जो ये नई ली है किट, ये जनाब 25 से 30 रुपये की आती है। ये 12 वाट की है, ऊपर लिखा भी हुआ है इसके ऊपर, ठीक है। और इसमें एक फ़ायदा ये है कि इसमें एलईडी बहुत ज़्यादा लगी हुई है, इसकी रोशनी भी काफ़ी अच्छी है। तो आपने ये करना है कि जनाब इन सुराखों से इस तरीके से आपने वापस निकाल लेनी है तारें, ठीक हो गया। ये भी निकाल दी और ये भी निकाल दी, ठीक हो गया। तो आपने इसकी सोल्डिंग फ़ौरन कर देनी है और आपका बल्ब नया तैयार हो जाएगा। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, तारे निकालने के बाद आपने इसकी मज़ीद सोल्डिंग थोड़ी सी बेहतर कर देनी है, ऊपर इसके ऊपर टांका लगा देना है, ठीक है। इस तरीके से आपने इसके ऊपर थोड़ी सी है सोल्डिंग वायर लगानी है ऊपर, ताकि जब आप टांका लगाएं तो इजीली लग जाए, ठीक हो गया। तो उसके बाद फिर आपने सेम इसी तरीके से ये वाली जनाबे वाली तारों को बारी बारी आपने इस पर सोल्ड करते जाना है और आपका बल्ब फुल रेडी हो जाएगा, नया तैयार हो जाएगा जनाब। तो ये छोटे छोटे तजर्बे आप घर पे करते रहा करें, इनसे कुछ भी नहीं होता। एक तो कुछ सीखने को मिल जाता है और दूसरा पैसे बच जाते हैं, ठीक है। थोड़ी सी सोल्डिंग इसकी बेहतर कर लेते हैं, ठीक हो गया।
सोल्डिंग हो गई है। फिर इसके ऊपर आपने कोई सिलिकॉन टाइप लगाकर आपने इसके ऊपर जो इसका कवर होता है वो लगा देना है। तो मज़ीद इसके ऊपर हम जनाब अली इसको चलाकर भी चेक करवा लेते हैं। कोई चूड़ी वाला होल्डर ले लेते हैं ताकि आपको सामने नज़र आ जाए। ठीक हो गया। तो जी दोस्तों, कनेक्शन लीड ले आए हम साथ में, तो ये चेक करें। तो इस तरीके से आप अपना पैसे का भी बचाव कर सकते हैं और अपने बल्ब भी आप सही खुद कर सकते हैं। 200-250 रुपया खर्चने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट से ये 25-30 रुपये की ये चिप मिलती है। आप ये नई लेके जनाब अपना मसला हल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों को वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। जिन दोस्तों को सीखने को कुछ मिला है वो लाइक शेयर ज़रूर किया करें, और जो दोस्त चैनल पर नए होते हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। इसके साथ बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ।